रात के 2 बजे थे। बारिश हल्की हल्की हो रही थी और रोहन अपने कमरे में अकेला बैठा था। पढ़ाई करते करते उसकी नजर पुराने रेडियो पर पड़ी जो उसके दादाजी का था। यूं ही बोरियत में उसने रेडियो ऑन कर दिया। अचानक उसमें से एक धीमी फुसफुसाती हुई आवाज आई, रोहन, तुम सुन सकते हो? रोहन, तुम सुन सकते हो? रोहन का दिल जोर से धड़क उठा। उसने घबराकर रेडियो बंद कर दिया। कमरे में अजीब सी खामोशी छा गई, लेकिन तभी बिना बिजली के ही रेडियो दोबारा चल पड़ा। अब आवाज और साफ थी, नीचे देखो, तुम्हारे पैरों के पास। रोहन कांप उठा। डरते डरते उसने नीचे देखा और एक पुरानी जली हुई डायरी पड़ी थी। डायरी के पहले पन्ने पर लिखा था, जो ये पढ़ेगा वह मेरी कहानी पूरी करेगा। और तभी दरवाजा खटाक से खुल गया।